अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, की हाल चाल सारे दोस्तों का? ठीक हो, खैर खरीए? तो देखो जी माशाल्लाह साड़ा जाल कंप्लीट हो गया। अज भी तकरीबन 1.5-2 घंटे लाइट ऑफ रही, उनकी वजह तो जरा ना थोड़ा जिहा लेट हो गया सी। कल बारिश सी, बारिश की वजह तो नहीं लगे। तो यह देखो माशाल्लाह सारी जाली लग गई। यह देखो, तो अगर दोस्तों दिखाइए, यह देखो जी ठीक हो गया। यह साड़ी टोटल टाइम जाली लग गई सारी पतरी के नाल। ठीक है, यह दरवाज़ा बनन लगा हूँ, दरवाज़ा भी इंशाल्लाह जल्द बन जाएगा हूँ। तो उस तो बाद अंदर इन्हें सपोर्टा लावांगे, सपोर्टा ला के दोस्तों यह साड़ा जाल कंप्लीट हो गया। देखो सपोर्टा लग गई अंदर, थले इन छोटे जे पावे लवा देते हैं ताकि पानी ना लंघे। यह देखो जरा करीब करके दिखा दें, यह देखो जी ठीक है, ज़रा पानी ना लगे। कुछ दोस्तों ने थले इट्टां भी रखी होंदियां, लेकिन हर बंदे का अपना जोड़ा माइंड है। यह देखो यह सपोर्टा लग गई सारियां, तो माशाल्लाह हुणे ना कबूतर छड्डांगे। यह साड़ा सारा जाल कंप्लीट हो गया। यह देखो जी कबूतरों दाना पा दिता है उधर भी, तो इधर जरा थोड़ी सपोर्टा होर लंबियां करनी, तो मैं जरा इधर भी कर दी। यह सारा हो गया साड़ा। यह देखो जी। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, की हाल चाल सारे दोस्तों का? ठीक हो, खैर खरीद? तो उम्मीद करना कि सारे दोस्त भरा मेरे खैर औफियत नाल होण दे। अच्छा दोस्तों, अज मैं कबूतर की अखां खराब के मुतलक और जिन्होंने दोस्तों को रेशा हो जाता गले के मेरी वीडियो उस मतलब है जिन्होंने कबूतरों गले च रेशा हो जाए, नक च या नक बंद हो जाए, साह लैन लग्या दुश्वारी आवे, तो बेसिक मेरी वीडियो इस टॉपिक ते ही या कबूतरों दी अखां खराब हो जान। तो टाइलोपिन इंजैक्शन है, यह देखो माशाल्लाह ठीक है। यह टाइलोपिन इंजैक्शन है, ये तुहानूं बासानी वैटरनरी स्टोर तो मिल जाएगा। यह मेरा भाई दी प्राइस जे, तो ये समझ लो जादू जे जादू। ठीक है, इनका तुहानूं मैं A to Z तरीका इस्तेमाल दसना कि तुसीं किवें तरीका इस्तेमाल वेखना है और करना है। तो यह साढ़े जाल का भी काम जिहड़ा चल रहा है। ठीक है, साढ़े जाल भी चल रहे हैं क्लीयर कट। तो केजीज़ दे विच कबूतर भी इंशाल्लाह 1-2 दिन तक छड्डांगे। तो उस तो बाद दोस्तों को अच्छे अच्छे कबूतरों दी वीडियो विखावांगे और नाल बीमारी के मुतलक भी दसांगे। मैं अक्सर भी दसदा रहना कि मेरी वीडियो इस मतलब कि मैं कोई भी मेरे अंडर च या नॉलेज च कोई भी गल होवे तो मैं दोस्तों नाल जरूर शेयर करना। अच्छा दोस्तों, वीडियो के टॉपिक नूं स्टार्ट करने आ। टाइलोपिन इंजैक्शन है 1 cc वाली वायल सिरिंज दे लैके उहदे विच तुसीं भर लेना है। भर के ज़्यादा नहीं भरना, जिन्ना को तरीका इस्तेमाल है उन्ना को भर लेना है। 2 कतरे तुसीं पाने ने कबूतर की अख दे विच। अगर अख च मसला है, इन्फैक्शन है, पानी आदा या जो भी अख खराब है, ठीक है। अगर कबूतर नूं तुहाडे नूं साह लैन लग्या दुश्वारी है या रेशा है गले दे विच, ते तुसीं मेरा भाई उन्होंने जोड़ा गले दे विच 3 कतरे सट्टने ने, ज़्यादा नहीं 3 कतरे, 2 तो 3 कतरे सट्टोगे इंशाल्लाह 2 दिन दे विच कबूतर कवर हो जाएगा। तो मैं हुण तक तकरीबन 7 तो 8 कबूतर मैं सैट कर चुके हैं। एक मेरे कल का कबूतर नूं मसला बनया सी, वो भी अल्लाह की मेहरबानी नाल सैट हो जाएगा। तो उम्मीद करना दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आए होगी। तो मैं जी बाकी भी सारी वीडियो अपनी मैच कर देंगा, जिमें जिमें साढ़े जाल बने और की साड़ा तरीकाकार है, की लागत आई। तकरीबन हुण तक काफ़ी खर्चा हो गया साड़ा। तो शौक है, शौक के नाल नाल जिहड़ा असीं दोस्तों भी अपना शौक दिखावांगे। इस वास्ते तुसीं साडा चैनल जरूर सबसक्राइब करना है, लाइक करना, कमेंट करना है, तो अपने दोस्तों नाल जरूर शेयर करनी साडी वीडियो, ताकि इस तरह की हर वीडियो तुहानूं मिलती रहे। तो उम्मीद करना मेरी वीडियो दोस्तों को पसंद आई होएगी। वीडियो पसंद आए तो अगे लाजमी शेयर करना दोस्तों नाल। इंशाल्लाह नैक्सट वीडियो के नाल तुहाडी खिदमत दे विच फिर हाज़र होवांगे। उन्नी देर वास्ते अल्लाह हाफिज़।